आज नाश्ते में कुछ ऐसा खाने का मन कर रहा है जो ऊपर से क्रिस्प हो और अंदर से बिल्कुल स्पंजी। तो इसके लिए मेदू वड़ा बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। जी हाँ, उड़द दाल के बड़े बहुत ही सॉफ्ट और क्रिस्पी। नमस्कार दोस्तों, मैं पायल आप सभी का स्वागत करती हूँ कलर्स ऑफ किचन में। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आपसे मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे रेड कलर में लिखा हुआ रहेगा सब्सक्राइब कैपिटल लेटर में, आप उसे क्लिक कीजिए। इसमें पैसे नहीं लगते हैं, बिल्कुल फ्री है। और जैसे ही आप सब्सक्राइब करते हैं एक बेल का आइकॉन आएगा, उसे आप ज़रूर दबाइए ताकि आपको सारे नए वीडियो की नोटिफिकेशंस आते रहें। जैसे आज हम बनाएंगे बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी नाश्ता जो कि बहुत ही फेमस है, और वह है मेदू वड़ा। बहुत ही आसान है, बहुत ही कम टाइम में बन जाता है। चलिए देखते हैं फटाफट कि कैसे बनता है। इसके लिए हमें चाहिए उड़द की दाल 1 कप। इसे हमें अच्छे से धो लेना है 2-3 बार और फिर पानी में भिगो कर रख देना है 6-7 घंटे के लिए। तो मैंने पहले से ही 1 कप उड़द दाल को धो लिया है और भिगो कर रख दिया था 6 घंटे के लिए। और अब मैं इसके पानी को ड्रेन कर देती हूँ। पानी को ड्रेन करने के बाद इसे हमें पीसना है। तो पीसने के लिए एक मिक्सर जार में हम 7 से 8 चम्मच एक बार में लेंगे और इसे पहले पीसेंगे बिना पानी का। तो अभी मैंने बिना पानी का पीसा, बिल्कुल सूखा है ये। अभी हमें 2 चम्मच पानी इसमें ऐड करके फिर से पीस लेना है। 2 चम्मच पानी डाल के पीसने के बाद फिर से 2 चम्मच पानी डालकर इसे हमें पीसना है। ऐसा हमें इसलिए करना है क्योंकि हमें इसे बहुत गीला नहीं करना है और एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालना है। ज़्यादा पानी डालने से बड़े अच्छे नहीं बनेंगे। तो ये देखिए पीस गया है अच्छे से। अब मैं इसे निकाल ले रही हूँ एक बाउल में। और बाकी बचे हुए दाल को भी सेम प्रोसेस से हमें यानी कि कम कम पानी डालकर पीस लेना है। तो ये पीस लिया है मैंने और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नमक। आप टेस्ट के अनुसार नमक ले लीजिए। मैं 1 छोटा चम्मच और थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ। और इसमें थोड़ा सा सोडा ऐड करना है, 1/4 चम्मच से भी थोड़ा कम, ताकि ये अच्छे से फूले और क्रिस्पी भी बन जाए। और ये मैं करी पत्ते ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो इसमें धनिया पत्ता, प्याज, मिर्ची सब ऐड कर सकते। तो आपको जो भी पसंद हो आप इसमें ऐड कर लीजिए। मुझे ऐसे प्लेन ही पसंद है तो मैं इसे प्लेन बना रही हूँ। और इसे अच्छे से मिक्स करना है 1 मिनट के लिए। इस तरह से हाथ से घुमा घुमा कर मिक्स करना है हमें। तो अच्छे से हाथों से फेंट लेने के बाद इसे हमें एक प्लेट से ढक कर रख देना है। देखिए ये पेस्ट बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है। तो 10 मिनट के बाद अब इसे हम छानते हैं। तो छानने के लिए इस तरह से हाथ को थोड़ा सा पानी से भिगा लीजिए, हथेली को। और जितना बड़ा आपको बड़ा बनाना है उतना आप अमाउंट लीजिए। मैं ये लगभग 2 चम्मच के हिसाब से ले रही हूँ। और ये एक उंगली को आपको भिगोना है और इस तरह से बीच में घुमाते हुए एक सर्किल बना देना है। इससे बड़ा में डिज़ाइन भी आ जाता है और ये अंदर से अच्छे से पक भी जाता है चारों तरफ से। तो इस तरह से हमें सारे बड़े बनाने हैं। इस तरह से उंगली को भिगा कर आप सर्किल कीजिएगा तो आराम से हो जाएगा। तो कढ़ाई में मैंने तेल बैठा दिया है और तेल बिल्कुल गर्म है। और सेम उसी तरह से हाथ को पानी से भिगो लिया मैंने और फिर थोड़ा सा अमाउंट लिया है इसमें। और फिर एक उंगली को भिगो कर इस तरह से सर्किल बनाना है हमें और फिर तेल में धीरे से छोड़ देना है। आप जब तेल में इसे पलटने की कोशिश करेंगे खुद ही आपके हाथ से निकल जाएगा। आपको ज़्यादा एफर्ट देने की ज़रूरत नहीं होगी। देखिए मैं और एक आपको करके दिखा रही हूँ। इस तरह से सर्कल करके देखिए, हाथ को मैंने इस तरह से किया, ये खुद ही गिर जा रहा है। तो बहुत ही आसानी से निकल जाता है। अगर आप इसे ज़्यादा ठेलेंगे तो उसका शेप बिगड़ जाएगा। इसलिए हाथ को भिगोइए ताकि ये हाथ में चिपके नहीं और आराम से निकल जाए। तो ये देखिए इस तरह से हमें डालना है। मैं एक बार में 3 बड़े छान रही हूँ। बड़े को डालने के बाद आप फ्लेम को मीडियम कर दीजिए या फिर लो कर दीजिए ताकि ये पीछे से जले नहीं, क्योंकि ये धीरे धीरे अंदर से पकता है। अगर आप हाई फ्लेम पर इसे छानने की कोशिश करेंगे तो ये अंदर से नहीं पकेगा। इस तरह से हमें दोनों ही साइड से इसे गोल्डन कर लेना है, गोल्डन ब्राउन, और फिर निकाल लेना है एक्सेस ऑयल को ड्रेन करके। सेम प्रोसेस से मैंने सारे बड़े तल लिए हैं। तो इस तरह से आप भी बड़े बनाइए और इसे हाई फ्लेम पर मत छानिएगा, नहीं तो ये नहीं पकेगा ठीक से।
आप इसे चटनी सांभर के साथ खा सकते हैं, सुबह के नाश्ते में या फिर शाम के नाश्ते में। तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल रही हूँ। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा इसे, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं आपसे नई वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, सुरक्षित रहिए।